आप कहाँ से आई ट्रीटमेंट लेने के लिए? हरिनगर से। आप कहाँ से आई हैं? तो कैसा है अब आपका, आपकी कैसी हैं अब आप? ठीक। आप कैसी हैं? ठीक है। तो आप और लोगों के बारे में आप क्या कहेंगे, बताइए। जो जब ठीक हो जाता है जब ज्यादा ठीक हो जाता है तो और लोग आ सकते हैं? हाँ। तो आप बताओ और लोगों के बारे में बताइए, जो लोग परेशान हैं, ऑपरेशन कराने की सोच रहे हैं, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, बताइए। वो सब लोग भी यहाँ आके ठीक बा, सबसे अच्छा ये बा, ऑपरेशन से अच्छा तो कोई आपने इंजेक्शन तो नहीं लगाया? कोई इंजेक्शन तो नहीं लगाया आपको हमने? जो आपको ट्रीटमेंट दिया, जो आपने देखा हमारा वही ट्रीटमेंट दिया। तो खुश हैं आप? हाँ एकदम। बिल्कुल, दोनों खुश हैं ना? ये दोनों अलग अलग जगह से आई थी ट्रीटमेंट लेने के लिए। पहले दिन इनको तो काफी रिलीफ हो गया था, हमने 3 दिन हमने ट्रीटमेंट दिया, बहुत खुश है। और जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज शेयर जरूर करें और टाइम पर हमारे पास ट्रीटमेंट लेने के लिए आए। जल्दी आप, कल आपको प्रॉब्लम हो तो आज आ जाए, ताकि आपका पैसा ही बचे और टाइम भी बचे और बीमारी से भी आप हमेशा खुश रहें, मतलब बीमारी ना लगे आपको। तो ऐसे हमारा प्यार देते रहिए, ऐसी वीडियो शेयर करते रहिए।